देखो वश्शम्सि वضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها। अल्हम्दुलिल्लाह। अब चलो तुम जितना पढ़ सकते हो उतना तोड़ तोड़ के बेशक पढ़ के रह जाओ आखिर तक। किस तरह सारा तरन्नुम पूरा करना। वश्शम्सि वضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها। माशाअल्लाह। कहो ना सुभान अल्लाह कहो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वश्शम्सि वश्शम्सि वضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها। माशाअल्लाह। अब इससे अगली किस तरह पढ़ी जाएगी। والأرض وما طحاها ونفس وما سواها। الله ما شاء الله والله والله جدا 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 كاكا كاكا जी माशाअल्लाह। والأرض وما طحاها ونفس وما سواها। पहले किस तरह किया था। والأرض وما طحاها ونفس وما سواها। الله سبحان الله عليك يا حبيبي ما شاء الله ما شاء الله। ऐसे फिर कह लो। والأرض وما طحاها ونفس وما سواها। माशाअल्लाह अल्लाह मुबारक फी। इन सारे दोस्तों को जो आपको सुन रहे हैं इन सब से कह दीजिए कि भाई तमाम दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि मेरे लिए मेरे उस्ताद के लिए मेरे तमाम साथियों के लिए आप दुआ कर दीजिए। सबसे कहो बोलो इनके सामने। तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि मेरे उस्ताद जी और मुझे दुआओं में याद रखें। दुआओं में याद रखें। मेरे तमाम दोस्तों को भी और मेरे तमाम दोस्तों को भी दुआओं में याद रखना। दुआओं में याद। इंशाअल्लाह अगली वीडियो आपकी खिदमत लेकर हम हाजिर होंगे। इंशाअल्लाह अगली वीडियो आपके लिए हाजिर होंगे। आपके लिए लेकर हम हाजिर होंगे। आपके लिए लेकर हम हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अच्छा जी।